दोस्तों मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ 5 बेस्ट कफ सिरप के बारे में, जिसमें से पहले नंबर पे आता है एस्कोरिल, दूसरे नंबर पे आता है अस्थाकाइंड, तीसरे नंबर पे आता है आपका कोडेक्स, चौथे नंबर पे आता है कोडी स्टार, पांचवें नंबर पे आता है मैकबेरी। ये कुछ बेस्ट कफ सिरप्स हैं जो अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट के सलाह से जिस भी तरह की आपको खांसी हो रही है, लाइक सूखी या गीली खांसी हो रही है, उसके हिसाब से इसमें से कोई सा भी एक कफ सिरप ले सकते हैं। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस तरह के इंफॉर्मेटिव जानकारी के लिए हमें फॉलो करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में।